हेलो फ्रेंड्स, वेलकम वो यूट्यूब चैनल। दोस्तों आज की वीडियो बहुत खास है। आज हम आपके लिए लेकर आए हैं JBL पार्टी बॉक्स 100 वर्सेस सोनी MHC-V21D के बीच में आउटडोर बैटल ग्राउंड। जैसा कि दोस्तों इससे पहले मैंने आपको सोनी MHC-V41D वर्सेस JBL पार्टी बॉक्स 300 के बीच में भी आउटडोर बैटल ग्राउंड एंड इंडोर बैटल ग्राउंड वीडियो दे दिया है। अगर आपने वीडियो नहीं देखा होगा तो दोस्तों मैं दोनों वीडियोस के लिंक डिस्क्रिप्शन में दे दूंगा, आप देख लीजिएगा। एंड दोस्तों जैसा कि आपको पता है यार, हम साउंड टेस्ट वीडियो हो या बैटल ग्राउंड वीडियो हो, हम डिटेल पे स्पेसिफिकेशन फीचर्स के बारे में बात नहीं करते। सो मैं दोनों मॉडल्स की अनबॉक्सिंग वीडियो के लिंक डिस्क्रिप्शन में दे दूंगा, आप देख लीजिएगा। अनबॉक्सिंग वीडियो में मैंने डिटेल पे आपको स्पेसिफिकेशन फीचर्स के बारे में बताया है। एंड दोस्तों अगर आपको इन दोनों मॉडल्स में से कोई सा भी मॉडल परचेज करना होगा तो डेफिनेटली आप पीसी मीडिया से परचेज कर लीजिएगा। मैं डिस्क्रिप्शन में पीसी मीडिया का कॉन्टैक्ट नंबर भी दे दूंगा। अगर दोस्तों आप हमें फर्स्ट टाइम देख रहे हैं तो प्लीज आप हमारे चैनल को भी सब्सक्राइब कर दीजिए, साथ में बेल आइकन को प्रेस करिए ताकि नए नए वीडियो के नोटिफिकेशन आपको मिल सके। अगर दोस्तों आपको इन मॉडल्स के साउंड को और डिटेल में जानना है तो जरूर से हमें इंस्टाग्राम पर भी फॉलो कर लीजिएगा। मैं डिस्क्रिप्शन में इंस्टाग्राम की आईडी का लिंक दे दूंगा। सो वक्त ज्यादा ना गवाते हुए अपने आउटडोर बैटल ग्राउंड को स्टार्ट करते हैं। सो लेट्स बिगिन। सो फ्रेंड्स देख लीजिए, हमने सेम फोन से दोनों सिस्टम को कनेक्ट करा हुआ है। ये चीज दोस्तों मैं आपको इसलिए दिखा रहा हूँ ताकि रिजल्ट बिल्कुल फेयर रहे। एंड प्लीज आप अपने हेडफोन्स का यूज करिएगा, तभी आपको साउंड क्वालिटी का पता लग पाएगा। राउंड 1। ख्याल आए close till I get up, time is barely on our side, I don't wanna waste what's left, the storms we chase are leading us, and love is all we'll ever trust, yeah, no I don't wanna waste what's left, hold me close till I get up, time is barely on our side, I don't wanna waste what's left, the storms we chase are leading us, and love is all we'll ever trust, yeah, no I don't wanna waste what's left. हो गया था, लगा मौत थी करीब, वो दौर था कुछ ऐसा, वो वक्त था अजीब, जब ये लगा था लगने कि खोटा है नसीब, तब मिला YouTube और खुद में गया था, लगा मौत थी करीब, वो दौर था कुछ ऐसा, वो वक्त था अजीब, जब ये लगा था लगने कि खोटा है नसीब, तब मिला YouTube और खुद में बिलीव। राउंड 2। मैंने की है मेहनत, जो देखा मैंने पा लिया, YouTube के थ्रू नया परिवार है बना लिया। मैंने की है मेहनत, जो देखा मैंने पा लिया, YouTube के थ्रू नया परिवार है बना लिया। राउंड 3। राउंड 4।
night, so I just keep writing. I don't need no help, I don't need opinions, so don't waste my time then. I just been living online, my city don't show me no love and that's fine. Fuck local radio stations, I got more plays than all of these rappers combined. I'm going again, I've been going in, I'm fed up with so many things. I gotta just let it all out, I'm talking about the shit they've been talking about. Too many thoughts on my mind, I can't sleep at night, so I just keep writing. I don't need no help, I don't need opinions, so don't waste my time then. I just been living online, my city don't show me no love and that's fine. Fuck local radio stations, I got more plays than all of these rappers combined. I'm going again, I've been going in, I'm fed up with so many things. I gotta just let it all out, I'm talking about the shit they've been talking about. Telling me आई होप फ्रेंड्स आपको अभी तक बैटलग्राउंड पसंद आ रहा होगा। दोस्तों अब हम आपको फाइनल ट्रैक और प्ले करके सुनाते हैं। दोस्तों आप इस ट्रैक पे वोकल्स क्वालिटी, इंस्ट्रूमेंट क्वालिटी, बेस क्वालिटी एंड लाउडनेस क्वालिटी को डिटेल पे सुनिएगा। For fools, gold, what did I know? What did I know? I fell for fools, gold, I fell for fools, gold, what did I know? What did I know? You were fool's gold. Yes, I did. आई होप फ्रेंड्स आपको अभी तक बैटलग्राउंड पसंद आया होगा एंड आपके बहुत सारे डाउट्स क्लियर हो गए होंगे। दोस्तों अगर फिर भी आपका कोई डाउट रहेगा तो जरूर से आप मेरे से पूछ लीजिएगा, मैं उसका आंसर आपको कर दूंगा। अब दोस्तों मैं अपना लाइव एक्सपीरियंस टू बी ऑनेस्ट आपके साथ शेयर कर देता हूं। वैसे तो दोस्तों यार इन दोनों के प्राइस पॉइंट में बहुत ज़्यादा डिफरेंस है। मतलब अगर हम देखा जाए तो 21D का जो प्राइस है वो 20 से 21,000 तक की रेंज में है एंड हमारा JBL पार्टी बॉक्स 300 दोस्तों इसका प्राइस 27 से 30,000 तक की रेंज में है। तो प्राइस पॉइंट के हिसाब से तो दोस्तों मतलब देखा जाए तो यहाँ पे कोई कंपैरिजन ही नहीं है। अगर दोस्तों फिर भी आपका डाउट है कि यार आप सोच रहे हैं कि 21D को परचेस करें या पार्टी बॉक्स 300 को परचेस करें, तो दोस्तों इस जगह में मैं आपको बता दूं कि यार आपके लिए JBL पार्टी बॉक्स 300 ज़्यादा बेटर ऑप्शन है। क्योंकि पहली चीज़ बेस क्वालिटी नो डाउट बहुत ज़्यादा बेटर है। 21D की बेस क्वालिटी अच्छी है बट अगर हम कंपेयर करें उससे JBL पार्टी बॉक्स 300 के सामने तो दोस्तों यार वहाँ पे हमें थोड़ी कमी लगी है। एंड अगर हम बात करें दोस्तों लाउडनेस की, तो दोस्तों लाउडनेस में भी हमें दोनों मॉडल्स की जो लाउडनेस थी वो लगभग बराबर की लगी। अब आपको पता है जैसे कि सोनी के पार्टी स्पीकर्स में हमेशा लाउडनेस हमें काफ़ी बढ़िया मिल जाती है, बट दोस्तों JBL पार्टी बॉक्स 300 की भी लाउडनेस हमें इस बार 21D के सामने सही लगी। मतलब यहाँ पे मैं ऐसा नहीं कहूँगा कि 21D की लाउडनेस ज़्यादा बेटर थी, ऐसी बात नहीं है, दोनों की लाउडनेस बिल्कुल सेम थी। एंड दोस्तों क्लियरिटी वोकल्स इंस्ट्रूमेंट में अगर मैं आपको बताऊं तो दोस्तों यार JBL पार्टी बॉक्स 300 की जो वोकल्स क्वालिटी थी, इंस्ट्रूमेंट क्वालिटी थी वो ज़्यादा बेटर थी। बट जैसा कि आपको पता है यार JBL पार्टी बॉक्स 300 के सामने हमें सोनी MHC-V21D देखने को मिलता है जो कि मेरे हिसाब से JBL पार्टी बॉक्स 300 से भी ज़्यादा बेटर है। बट JBL पार्टी बॉक्स 300 में हमें एक एडवांटेज मिलता है दोस्तों, इस पर हमें इनबिल्ट बैटरी मिल जाती है जो कि बहुत बहुत ज़्यादा बेटर है। अगर जैसे आप कभी ट्रैवल कर रहे हैं तो आप इसे अपने साथ कैरी करके लेकर जा सकते हैं। बट दोस्तों ये चीज़ हमें सोनी के पार्टी स्पीकर्स में नहीं मिलती है। हमें कोई भी सोनी के पार्टी स्पीकर में इनबिल्ट बैटरी नहीं मिलती है। केवल सोनी का एक ही मॉडल है GT के PG10 दोस्तों, उस पर ही हमें इनबिल्ट बैटरी मिलती है और कोई भी मॉडल ऐसा नहीं है जिस पर हमें इनबिल्ट बैटरी मिलती है। तो बैटरी के हिसाब से देखा जाए तो यार JBL पार्टी बॉक्स 300 ज़्यादा बेटर ऑप्शन है। तो दोस्तों यही था मेरा लाइव एक्सपीरियंस जो कि मैंने टू बी ऑनेस्ट आपको बता दिया है। फिर भी अगर आपका कोई डाउट रहेगा जैसा कि मैंने आपसे बोल ही दिया है, आप कमेंट करके पूछ लीजिएगा। सो आशा करता हूं दोस्तों आपको वीडियो पसंद आई है। अगर आपको वीडियो पसंद आई होगी तो प्लीज़ लाइक कर दीजिएगा, शेयर कर दीजिएगा। अगर आप हमें फर्स्ट टाइम देख रहे हैं तो प्लीज़ आप हमारे चैनल को भी सब्सक्राइब कर दीजिएगा, साथ में बेल आइकन को प्रेस करिएगा ताकि नए नए वीडियो के नोटिफिकेशन आपको मिल सके। अगर दोस्तों आपने अभी तक हमें इंस्टाग्राम पर फॉलो नहीं करा है तो सोच कह रहे हैं यार जल्दी से हमें इंस्टाग्राम पर भी फॉलो कर लीजिए। मैं डिस्क्रिप्शन में इंस्टाग्राम की ID का लिंक दे दूंगा। सो मिलते हैं आपसे अगली वीडियो में, तब तक के लिए गुड बाय।